उसके अपोजिट मत ठहरो भाई, आ जाओ नीचे आ जाओ। हाँ ऐसा ले लो, लाइट ऑन करो उसमें। हाँ बस आ जाओ नीचे, आ जाओ जल्दी आओ। जाना है जाना है। खड़े हो, साइड में खड़े हो। क्या हुआ कहते हैं? यहाँ पर क्या हो रहा है देखो फ्रेंड्स, एसी है ना, स्टार्ट होने के टाइम फटाक से एक साउंड बजा रहा, पता नहीं कौन सा साउंड बजा रहा हो, देखते हैं। तो लिहाजा अभी पोजीशन और डायरेक्शन थोड़ा रिक्सी दिख रहा, तो अपन इसको क्या एम्स ले रहा देखते हैं रनिंग में। हाँ सर। अनु नहीं वेट, हाथ बढ़ा के लाइट ऑन करो। ओके पहले तो मुश्किल ही दिख रहा। कितने थोड़ा साउंड को अधूरा दे रहा क्या? अच्छा इस वास्ते उसको 22 का अल्टरनेट पहले से निकाल दिया, बंद करना है मतलब। कंप्रेसर क्या हाँ हटो ना, देख लो। नहीं अपोजिट में कर, बंद कर, कैपेसिटर क्या बंद करो, ऑफ कर दो, ऑफ कर दो। देख लिया क्या है कैपेसिटर। वो पीसीबी में? हाँ बताओ बताओ। तो हाथ हटा, एक जगह बना के लाइट ऑन करो। ले लो देखो। पीसीपी का कैपेसिटर। अरे वो वीडियो कंटिन्यू है, सीधा लो ना फोन। यहाँ से चालू है। हाँ मदरबोर्ड का है इसमें। हाँ। ये मैं क्या कर रहा, ऑफ करो बोले तो ये दबाया। नो प्रॉब्लम, उसका कुछ नहीं, आप नहीं भी करे तो इशू नहीं है, मगर वो जो फॉल्ट कहाँ पर है आपको